आपको 2 मिनट के अंदर 2 काम करने हैं। एक तो जलनेती, जलनेती का हमने पोट बना दिया, नाक में ऐसा लगाओ और मुंह से सांस लेना है बस। दूसरे नाक से अपने आप निकलना शुरू हो जाएगा गरम गरम पानी। एक तरफ से किया, ऐसे ही दूसरी तरफ से मुंह से सांस लेना है। बस इसके बाद एक काम ये करना है कि नाक से ऐसे कपाल भाती करना है और जो पानी अंदर था वो पूरा बाहर निकल जाएगा। पहले ये काम जलनेती के ऐसे लोटे से किया करते थे। इसमें सेंधा नमक डाला और इस लोटे को लगाया, एक तरफ लगाते थे दूसरी तरफ से निकल जाता था। हमने उसका पोट ले लिया है और ऐसे देखो, ये ऐसे लगाया, दूसरी तरफ से अपने आप निकल जाता है। मुंह खोल के रखते हैं। मुंह टेढ़ा करना पड़ता है इसमें, पहले वाले में सीधा सीधा रखते हैं तभी हो जाता है। नाक से सांस नहीं लेते, मुंह से लेते हैं। और पहले गांव का हर व्यक्ति इन कामों को जानता था। गांव के परिवेश में गौ माता रहती थी। हमारे तो पुंगनूर गाय भी बड़ी प्यारी प्यारी गैया मैया है। ये आनंद से यहाँ से प्रस्थान कर रही है और इनके गले में बंधे हुए जो घुंघरू है वो बड़ा आनंद कराते हैं। और देखो एक काम और बताता हूँ, सुबह सुबह जलनेती करो, कभी भी दिमाग की समस्या नहीं होगी, आंखों की समस्या नहीं होगी, कान गले की समस्या नहीं होगी, कफ कोल्ड नहीं होगा। 5 बड़ी बीमारियां हैं, पार्किंसंस, अल्जाइमर, डिमेंशिया, फिर वात, फिर कफ, पित्त। जो सुबह उठ करके 1 चम्मच घृतपान कर लेगा, 1 चम्मच सुबह सुबह गाय का घी पीना है। और ये गाय का घी हमने पूरे देशवासियों को उपलब्ध करा दिया है। सुबह सुबह 1 चम्मच गाय का घी पी लिया करें। ये लो, 100 साल तक आंखों की समस्या नहीं होगी, ब्रेन की पार्किंसंस, अल्जाइमर, डिमेंशिया, मेमोरी लॉस की समस्या नहीं होगी। 100 साल तक आपकी चमड़ी चमकती रहेगी, सताई आप होंगे। 100 साल तक आपकी हड्डियां गड़बड़ नहीं होंगी, एसिडिटी की कभी प्रॉब्लम नहीं होगी और इम्यूनिटी अच्छी रहेगी, इसलिए कफ कोल्ड भी नहीं होगा, फेफड़े मजबूत रहेंगे। तो 2 चम्मच घी पियो और 100 साल जियो। बादाम रोगन भी पी सकते हैं, ये बड़ा अच्छा है। नारियल का तेल भी पी सकते हैं और शुद्ध तिल का तेल भी हमने देशवासियों को उपलब्ध करा दिया है। पहले लोग यही किया करते थे, गाजर का जूस पी लिया, उसमें आंवला मिला करके 100 साल तक आंखें अच्छी रहती थी। आज ये हमारा बच्चा गजरेला बनाने में लगा, ये भी बना दिया इधर। खैर, अच्छा, ये घृतपान करके एक काम और करना होता है। फिर घृतपान करके एक गर्म पानी लाओ भाई, 1 गिलास जो है, 1 चुटकी नमक लो, 1 चुटकी नमक ले करके और फिर गर्म पानी पी लो। 1 चुटकी नमक लिया और फिर 1 घूंटी गर्म पानी पी लो। तेज गर्म पानी पीना है, पूरा गला साफ हो जाएगा। ये आपको मैंने उपाय बता दिया 100 साल तक पूर्ण स्वस्थ जीवन जीने का,
बहुत लोगों को डर रहता है कहीं मुझे पार्किंसंस अल्जाइमर डिमेंशिया ना हो जाए, मुझे बुढ़ापे में मेरे गोड्डे नहीं घिसे, गांव की भाषा में बोलते हैं ना, बोले भाई इसका तो गिरीस कम हो गया। अब साइंटिफिक लैंग्वेज में बोल रहे हैं कि जो है इसके कार्टिलेज घिस गए, जो फैटी एसिड्स कम हो जाते हैं ना, तो फिर ब्रेन की हमारा 80% जो ब्रेन है वो अच्छी चिकनाई से बनता है। यदि उसको मैं सही शब्दों में बोले तो गाय के घी से सबसे अच्छा दिमाग बनता है। 1 किलो 400 ग्राम का जो हमारा ब्रेन है वो गाय के घी से ही बनता है। घृतपान की विधि जल नीति आपको बता दी है। ऐसे ही हर दिन आपको हम 9 बजे के फेसबुक लाइव में कोई नई चीज़ें, जीवन पद्धति सिखाते हैं, योग, आयुर्वेद और सनातन धर्म के रहस्य आप तक पहुंचाते हैं और आपको निरोगी जीवन जीने के सूत्र देते रहते हैं। ये सब बातों को आप सब तक फैलाइए। जितना इनका प्रचार होगा, विस्तार होगा, उतना ही लाखों करोड़ों लोगों का उपकार और उपचार होगा। और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हो सके वीडियो इसको लोगों तक शेयर करें, जिससे लाखों करोड़ों लोगों का कल्याण हो।